इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका हम प्लग इन करते हैं। बिस्मिल्लाह। चार्जर हमने इसका चेक कर लिया हुआ है मीटर से, ये 19 वोल्ट दे रहा है चार्जर, बिल्कुल ओके। तो ये चार्जर प्लग इन करते हैं। वो ये फ्रंट के ऊपर इसकी बैटरी की लाइट या किसी किस्म की कोई लाइट ब्लिंक वगैरह नहीं हो रही, बिल्कुल डेड कंडीशन में है। तो ये इसका पावर वाला बटन हम पुश करते हैं तो फिर भी ये लाइट इसकी बिल्कुल भी ऑन नहीं होती, बिल्कुल डेड कंडीशन में हमें ये लैपटॉप आया है। तो इसको जो है ना हम रिपेयर करेंगे आज, और देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम है, किस एरिया में इशू आ रहा है। तो उसके लिए हमें इसको ओपन करना पड़ेगा। तो बिस्मिल्लाह ओपन कर लेंगे इसको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी दोस्तों, अल्लाह के फ़ज़ल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ये सैमसंग का लैपटॉप है, सैमसंग R580 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका हम प्लग इन करते हैं। बिस्मिल्लाह। चार्जर हमने इसका चेक कर लिया हुआ है मीटर से, ये 19 वोल्ट दे रहा है चार्जर, बिल्कुल ओके। तो ये चार्जर प्लग इन करते हैं। वो ये फ्रंट के ऊपर इसकी बैटरी की लाइट या किसी किस्म की कोई लाइट ब्लिंक वगैरह नहीं हो रही, बिल्कुल डेड कंडीशन में है। तो ये इसका पावर वाला बटन हम पुश करते हैं तो फिर भी ये लाइट इसकी बिल्कुल भी ऑन नहीं होती, बिल्कुल डेड कंडीशन में हमें ये लैपटॉप आया है। तो इसको जो है ना हम रिपेयर करेंगे आज, और देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम है, किस एरिया में इशू आ रहा है। तो उसके लिए हमें इसको ओपन करना पड़ेगा। तो बिस्मिल्लाह ओपन कर लेंगे इसको। सबसे पहले तो इसका ये बैटरी हम जो है ना ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह। ये बैक से इसके जितने भी स्क्रू लगे हुए हैं, ये स्क्रू ओपन करके इसके तो मदरबोर्ड जो है ना वो बाहर निकालना पड़ेगा हमें। बिस्मिल्लाह। ले जी, ये रैम लगी हुई है इसकी। ये हार्ड लगी हुई है इसकी, ठीक है। और ये इसकी डीवीडी लगी हुई है इधर। बिस्मिल्लाह। ठीक है, ये कंप्लीट स्क्रू ओपन करके तो फिर इसका ये बैक पैनल ओपन कर लेंगे, बैक डी कवर जिसको बोलते हैं। बिस्मिल्लाह। नीचे कीबोर्ड ओपन हो गया इसका। ये इसका डी कवर, सी कवर जो है ना ओपन कर लेंगे पहले। ये सी कवर इसका ओपन होगा पहले। ये मदरबोर्ड आ गया हमारे सामने। इसका सीमोस भी नहीं है अंदर, पहले चेकिंग होके आया हुआ है हमारे पास, ठीक है। तो ये निकाल लेंगे अब बोर्ड बाहर इसका। बिस्मिल्लाह। लीची ये ब्लास्ट हुआ है, ये चेक कर रहे हैं आप। बोर्ड आ गया हमारे सामने इसका बाहर। ये एरिया इसका ब्लास्ट है, ट्रांसफर लगा हुआ है। और चीज़ चेक कर लेंगे, कोई और चीज़ तो नहीं ब्लास्ट, ठीक है। ये मेरे ख्याल से 3-5 वोल्ट का इसी लगा हुआ है। 3-5 वोल्ट एरिया में प्रॉब्लम है, ये ब्लास्ट हुआ हुआ है। और 3-5 वोल्ट एरिया जो है ना वो चेक कर लेंगे अब। ये 3-5 वोल्ट एरिया की क्वालिटी लग रही है मुझे। और पीछे आईसी लगा हुआ है इसको, ठीक है। ये बैक साइड पे ये चीज़, ये 3-5 वोल्ट का आईसी लग रहा है मुझे, लेकिन फिर भी चले वेरीफाई करते हैं इसको। ये प्रोसेसर वगैरह उतार लेंगे, इसका रैम वगैरह उतार के तो इसकी सफाई करके इसको पहले सप्लाई बनाते हैं इसकी, फिर इंशाल्लाह चेक करवाते हैं आपको। जी बिस्मिल्लाह। ये चेक करें, ये लगाया हमने, ये इसको नंबर लगा हुआ था 6912A, ठीक है। PNP जो है ना 3-5 एरिया के अंदर लगा हुआ था। अभी ये पीछे इसको 3-5 वोल्ट का आईसी भी लगा हुआ है, 51-125, ठीक है। RT8202 लगा हुआ था पहले, ठीक है, कोडिंग में। अभी हमने 51-125 इसको लगाया है, लेकिन सेम कंडीशन थी, हीटअप हो रहा था आईसी, वो भी हीटअप हो रहा है। ये जो 125 लगाया ये भी हीट हो रहा है। तो आगे जो है ना इसका ये प्रॉब्लम आ गया है कंट्रोलर का, ये कंट्रोलर इसका शॉर्ट है। तो अभी ये सेम बोर्ड मिला हमें,
अभी इसका कंट्रोलर जो है ना उतार के तो इधर लगाते हैं, फिर इंशाल्लाह चेक करते हैं इसको वोल्टेज इसके बनते हैं या नहीं बनते। जी बिस्मिल्लाह लें जी, ये इसको कंट्रोलर लगा दिया हमने, ठीक है। तो इसके वाला जो कंट्रोलर है वो ये बाहर पड़ा हुआ है, ये कंट्रोलर भी इसका चेंज हो गया है, ये इसको एफ भी लगा दी है। उसके बाद ये 3-5 वोल्ट का IC भी इसका चेंज हुआ है, क्विंजा 125। तो अभी ये चार्जर इसको प्लग इन करते हैं, ये चार्जर इसको प्लग इन किया है तो ये चेक करें ये ऑन हुआ है, ठीक है, लाइट इसकी ऑन हो गई अब। तो अब इसको ज़रा प्रॉपर जो है ना चेक करेंगे कि ये 3-5 वोल्ट बन रही हैं, इसके प्रोसेसर इसका गर्म नहीं हो रहा अभी भी। तो चेक करते हैं इसको लगा के बॉडी में। जी बिस्मिल्लाह लें जी, ये बायस उतारी है इसकी, अभी हम प्रोग्राम कर रहे हैं, ठीक है। तो ये प्रोग्राम होती है, तो फिर प्रोग्राम करके इसको बोर्ड के ऊपर लगाते हैं और फिर चेक करते हैं, ठीक है। अब ये कंट्रोलर वगैरह इसको जो है ना लगा के 3-5 वोल्ट का IC लगा के हमने इसको रेडी की है। अब ये बायस रह गई थी इसकी, तो ये बायस करके इंशाल्लाह इसको चेक करते हैं।